beautiful moms of their child, welcome back to my channel Safe and Soft Touch. This is Rosie. और आप सब जानते हैं कि जो आती जाती ठंड है वो बच्चों को बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है फ्रेंड्स। और जैसा कि जो मेरी 5 महीने की बेटी है लास्ट वीक बीमार हो गई थी, उसको कफ और कोल्ड हो गया था, तो मैं उसको डॉक्टर के पास भी लेके गई, बट डॉक्टर की मेडिसिन से उसको इतना कुछ फ़र्क लगा नहीं। तो मैंने सरसों के ऑयल की उस पर मसाज की, तो उससे मुझे बहुत फ़ायदा लगा। उसको जो उसकी सारी बलगम थी, जो भी कफ था उसका, वो पोटी के थ्रू बाहर निकल गया और उसको बहुत ज़्यादा आराम मिला। तो आप सब पेरेंट्स को भी ये रहता होगा कि बेबीज़ को कफ हो गया है, हम कैसे क्या करें। तो एक घरेलू नुस्खा मैं आज लेके आई हूँ आप सबके लिए, जिसको अप्लाई करने से आपके बेबी को बहुत आराम मिलेगा और बेबी जो है वो ठंड से बचा रहेगा। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड वीडियो। तो गाइस, इसके लिए हम 3 छोटे चम्मच सरसों का तेल लेंगे, अजवाइन लेंगे और 4 से 5 कलियाँ लहसुन की लेंगे। लहसुन की कलियों को हम इस तरह से छोटा छोटा चॉप कर लेंगे। उसके बाद हम गैस ऑन करके और एक छोटे पैन में सरसों का ऑयल को गर्म करेंगे। अब इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे, चॉप किया हुआ लहसुन की कलियाँ डालेंगे। अब इसको 1 चम्मच से जब तक ये ब्राउन ना हो जाए तब तक हिलाते रहेंगे। इसको अच्छे से पकाएंगे हम। ये देखो गाइस, अब ये ब्राउन हो गए हैं। अब एक छलनी से हम इसको एक ग्लास के बाउल में छान लेंगे और बेबी की मसाज के लिए जब ये गुनगुना हो जाएगा तब इससे बेबी की मसाज करेंगे। बेबी की मसाज करने से पहले हमें ये ध्यान में रखना है कि जो बेबी के रूम का टेम्परेचर है वो हम नॉर्मल रख ले। सबसे पहले हम बेबी के हेड पे मसाज करेंगे, बिल्कुल हल्के हाथों से, इस तरह से। इस टाइम गाइस मैंने रूम में हीटर ऑन कर रखा है, जिससे जो बेबी के रूम का टेम्परेचर है वो नॉर्मल बना हुआ है। खिड़की दरवाजे बिल्कुल बंद रखे हुए हैं ताकि कहीं से भी कोई हवा ना आए। इसके बाद बेबी के कानों की मसाज करेंगे। बेबी के जो कान होते हैं वो भी बहुत ठंडे रहते हैं, जिससे बेबी को ठंड लगती है। कान के अगले वाले हिस्से पे, पीछे वाले हिस्से पे, दोनों तरफ हम मसाज करेंगे। ये देखो गाइस, इस तरह से करेंगे। इस पल को बेबी बहुत इंजॉय करता है। इसके बाद बेबी की हम गर्दन पे मसाज करेंगे, उसके हैंड्स की मसाज करेंगे। ये बहुत अच्छा टाइम होता है जब हम अपने बच्चे के साथ अपनी बॉन्डिंग बना पाते हैं। बेबी बहुत इंजॉय कर रहा है, आप देख सकते हैं। ये मेरे 5 महीने की बेटी है जिस पे मैं ये ऑयल की मसाज को अप्लाई करके दिखा रही हूँ। बेबी के जो हैंड्स हैं उन पे भी अच्छे से मसाज करेंगे ताकि ये गर्म हो जाए और बेबी के बिल्कुल अंदर तक गर्मैश जाए इसकी। अब हम बेबी की चेस्ट की मसाज करेंगे। इसके बाद हम बेबी की पीठ की मसाज करेंगे। इस तरह से बेबी की पीठ के ऊपर की तरफ मसाज करेंगे, जिससे कि बेबी का हाजमा अच्छा बना रहता है। अब बेबी के पैरों की मसाज करेंगे। बेबी को पैरों से भी बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। ये देखिए गाइस, मैंने ऊपर की मसाज करके बेबी को कपड़े पहना दिए हैं ताकि ऊपर का जो उसका शरीर है वो गर्म बना रहे। बेबी के फुट की मसाज करेंगे। ऐसे रगड़ने से बेबी के फुट बिल्कुल गर्म हो जाते हैं। पैरों की फिंगर के टिप पे भी मसाज देंगे। अब बेबी को कपड़े पहना देंगे और इसकी हल्की फुल्की इस तरह से एक्सरसाइज करवाएंगे। ये देखिए गाइस, बेबी कितना खुश हो गया है और इंजॉय कर रहा है। अब भी अपने बेबी की ऐसे ही मसाज करना। तो गाइस, ये वीडियो में जो आपने देखा कि बेबी की मसाज कैसे कर रही हूँ मैं, इस तरह से ही बेबी की मसाज करिएगा। आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा कि आपका जो बेबी है वो सर्दी से बचा रहेगा। अगर फुआ है वो सब पोटी के थ्रू बाहर निकल जाएगा इस मसाज के बाद। तो अप्लाई कीजिएगा और मुझे कमेंट के थ्रू बताइएगा कि आपके बेबी को क्या आराम हुआ है या नहीं। तो ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स, और वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन को क्लिक कर दीजिएगा
और सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि फर्दर नोटिफिकेशन आपको मिल सके मेरी वीडियो के रिगार्डिंग। और तो चलो, बाय बाय, थैंक यू।